हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल घरेलू नुस्खे में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे आप होम रेमेडीज का यूज करके सर्दी, खांसी और गले की खराश से छुटकारा पा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सर्दी और खांसी के लिए सबसे असरदार नुस्खा है अदरक, जिसे इंग्लिश में जिंजर कहते हैं, और शहद यानी हनी। आप अदरक का एक छोटा टुकड़ा लीजिए और उसे ग्रेट करके उसका जूस निकाल लीजिए। फिर इस जूस में 1 चम्मच शहद मिलाइए। अब इस शहद और अदरक के रस के मिक्सचर को दिन में 3 से 4 बार 1-1 चम्मच लीजिए। दूसरा नुस्खा है अदरक और दालचीनी। आप अदरक का एक छोटा टुकड़ा लेके उसे अच्छे से क्रश कर लें या ग्रेट कर लें, फिर इसे 1 कप पानी में डालकर बॉईल कर लें। अब इस पानी को 1 कप में छान लें और इस पानी में थोड़ा सा 1 चुटकी दालचीनी का पाउडर मिक्स कर लें। इस पानी को 1-1 कप दिन में 2 से 3 बार पिएं। अगर दालचीनी का पाउडर ना हो तो दालचीनी का एक छोटा टुकड़ा अदरक के साथ ही पानी में बॉईल कर लें। तीसरा नुस्खा है हल्दी और काली मिर्च। आप 1 कप पानी को बॉईल कर लें, फिर उसमें 1 चुटकी हल्दी का पाउडर और 1 चुटकी काली मिर्च यानी ब्लैक पेपर का पाउडर मिक्स करके दिन में 2 से 3 बार पिएं। अगर गले में ज्यादा खराश है तो साथ में नमक के गरारे भी करें और दिन में 2 से 3 बार स्टीम लें। इनमें से जो भी रेमेडी या नुस्खा आपको अच्छा लगता है, आप उसे यूज कर सकते हो। इन रेमेडीज का यूज करके आप किसी भी तरह की सर्दी खांसी से जल्द छुटकारा पा सकते हो। इसी तरह के और भी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। तब तक के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में।